हाय फ्रेंड्स, आज का मेरा जो वीडियो है वो है कलर थेरेपी फॉर कोल्ड एंड कफ। उसके लिए आपको चाहिए एक ब्राउन पेन, लेफ़्ट हैंड, फर्स्ट फिंगर पे से ब्राउन कलर से मार्क करना है और सेकंड फिंगर पे, और सेम अदर साइड पे भी आपको ब्राउन कलर से मार्क करना है, यहाँ पे और यहाँ पे। आई होप यू कैन सी इट। तो हमें 4 कलर्स डॉट लगाने हैं, चारों कलर जो है वो ब्राउन कलर से होंगे। दिस इज़ द कलर थेरेपी फॉर कोल्ड एंड कफ। आई होप आपको मेरे शॉर्ट्स या वीडियोस अच्छे लग रहे होंगे। प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, जिससे और भी लोगों को पता चल सके कि कलर से, सिर्फ कलर से हम काफ़ी बीमारियों से निजात पा सकते हैं, छुट्टी पा सकते हैं और हमें टेम्परेरी या परमानेंटली रिलीफ मिल सकता है। थैंक यू।